दोस्तों नमस्कार। दिल्ली के जंतर मंतर पर कॉकरोच जनता पार्टी ने नीट परीक्षा घोटाले के खिलाफ प्रदर्शन किया है। अमेरिका से आए कॉकरोच जनता पार्टी के संस्थापक जब दिल्ली एयरपोर्ट के बाहर निकले तो उनके हाथों में बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी की फोटो लगी हुई किताब थी। वो उस किताब को लेकर बाहर निकले। जब हम जंतर मंतर पर युवाओं के उबलते हुए सैलाब को देखते हैं तो हमें एक बात साफ नजर आती है कि देश का युवा अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ बर्दाश्त करने के मूड में बिल्कुल नहीं है। भारत के समावेशी विकास की असली आवाज डॉक्टर अंबेडकर हैं। समावेशी विकास का मतलब केवल चमकती हुई कारपोरेट इमारतें, जीडीपी के आंकड़े या बड़ी बड़ी बातें नहीं होती हैं। असली समावेशी विकास वह है जहां समाज के सबसे आखिरी पायदान पर खड़े वंचित, शोषित, मजदूर, किसान और पिछड़े समाज के बच्चों को भी देश के सबसे बड़े और प्रतिष्ठित संस्थानों में सम्मान के साथ पढ़ने का मौका मिले। बाबा साहब ने हमें सिखाया था कि शिक्षा वह शेरनी का दूध है जो पिएगा वो दहाड़ेगा। उन्होंने शिक्षा को सामाजिक परिवर्तन और बराबरी का सबसे बड़ा जरिया माना था। लेकिन आज हमारे देश की शिक्षा व्यवस्था का क्या हाल कर दिया गया है ये सबके सामने है। आज देश का सबसे बड़ा और संवेदनशील मुद्दा बन चुका है नीट परीक्षा में महाघोटाला, जिसके खिलाफ पूरा देश एकजुट हुआ है, युवा एकजुट हुए हैं और आज जंतर मंतर पर कॉकरोच जनता पार्टी प्रदर्शन भी कर रही है। आप सोचिए, देश के ग्रामीण इलाकों से गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों से आने वाले लाखों छात्र दिन रात एक कर देते हैं, एक कमरे में बंद होकर अपनी पढ़ाई करते हैं, अपनी जवानी के सबसे खूबसूरत साल किताबों के नाम कर देते हैं। माता पिता अपना पेट काटकर कर्ज लेकर अपनी जमीनें गिरवी रखकर बच्चों को कोचिंग संस्थानों में भेजते हैं ताकि उनका बच्चा डॉक्टर बनकर देश की सेवा कर सके और अपने परिवार को गरीबी और दलदल से निकाल सके। लेकिन इस देश में परीक्षाओं की जिम्मेदारी संभालने वाली संस्था एनटीए ने क्या किया, इस पर विचार करने की जरूरत है और उस एनटीए से सवाल पूछने की जरूरत है। एनटीए देश के युवाओं के भरोसे का कत्ल करने वाली एजेंसी बन चुकी है। कभी पेपर लीक हो जाता है, कभी ग्रेस मार्क्स के नाम पर धांधली हो जाती है, तो कभी एक ही सेंटर से कई कई टॉपर्स निकल आते हैं। जे एनटीए की प्रशासनिक अक्षमता और लापरवाही का सबसे घटिया उदाहरण देखने को मिलता है। करोड़ों रुपए में पेपर लीक हो जाते हैं, पेपर बिक जाते हैं और चंद अमीर और रसूखदार लोग पैसों के दम पर काबिल छात्रों की सीटों पर डांका डाल देते हैं। एनटीए ने अपनी विसंगतियों से पारदर्शिता परीक्षा प्रणाली का मजाक बना दिया है। ये सिर्फ एक परीक्षा का लीक होना नहीं है, ये देश के करोड़ों होनहार युवाओं के सपनों का संस्थागत कत्ल है। ये उन गरीब और शोषित वर्ग के छात्रों की उम्मीदों पर वज्रपात है जो अपनी काबिलियत के दम पर आगे बढ़ना चाहते थे। जब नीट जैसी परीक्षाओं में एनटीए की नाक के नीचे ऐसी धांधली होती है तो सबसे ज़्यादा चोट उसी सामाजिक न्याय पर लगती है जिसके लिए बाबा साहब ने अपना जीवन खपा दिया, जीवन भर संघर्ष किया था। क्योंकि अमीर तो फिर से पैसे देकर रास्ते निकाल लेंगे, लेकिन गरीब का बच्चा कहाँ जाएगा, गरीब परिवार कहाँ जाएगा। आज व्यवस्था की और एनटीए की इस नाकामी ने युवाओं को मानसिक तनाव, अवसाद और आत्महत्या जैसे आत्मघाती कदमों की तरफ धकेल दिया है। इसकी जवाबदेही तय होनी चाहिए और एनटीए के शीर्ष अधिकारियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होना चाहिए। हकीकत तो यह है कि आधुनिक भारत के मसीहा डॉक्टर अंबेडकर हैं। आज इस देश का सबसे युवा अगर सड़कों पर उतरकर सरकार की आंखों में आंख डालकर नीट घोटाले और एनटीए की नाकामियों पर सवाल पूछ रहा है, कॉकरोच जनता पार्टी अगर सवाल पूछ रही है तो ये ताकत हमें किसी नेता ने खैरात में नहीं दी है। ये ताकत हमें बाबा साहब के लिखे हुए उस संविधान ने दी है जो हर नागरिक को समता, स्वतंत्रता और अपने हक के लिए आवाज उठाने का अधिकार देता है। पिछले कुछ समय से हम डिजिटल दुनिया में देख रहे थे कि कॉकरोच जनता पार्टी ने सोशल मीडिया के माध्यम से एक अभूतपूर्व चमक हासिल की थी। उन्होंने इंटरनेट पर मीम्स, व्यंग और रील्स के जरिए युवाओं की इस निराशा और आक्रोश को एक आवाज़ दी थी। उन्होंने डिजिटल स्पेस में एक बहुत बड़ी लहर पैदा की। वह चमक वाकई बेमिसाल थी क्योंकि उसने उस वर्ग को भी झकझोर दिया जो आमतौर पर राजनीति से दूर रहता था।
लेकिन एक सवाल बार बार उत्पन्न हो रहा था, क्या ये डिजिटल आक्रोश कभी जमीन की हकीकत से टकराएगा? क्या ये कीबोर्ड की दुनिया से निकलकर सड़कों के वास्तविक संघर्ष का हिस्सा बनेगा? और आज वह ऐतिहासिक दिन आ गया, अमेरिका की धरती से चलकर जब इस आंदोलन का नेतृत्व कॉकरोच जनता पार्टी का नेतृत्व भारत आया, तो उन्होंने आते ही बाबा साहब की फोटो को अपने हाथों में थामकर पूरी दुनिया को एक बहुत बड़ा वैचारिक संदेश दे दिया। एयरपोर्ट से बाहर निकलते हुए अपने हाथों में बाबा साहब की तस्वीर को ऊंचा उठाना कोई सामान्य राजनीतिक स्टंट या महज एक घटना नहीं है। ये इस बात का सीधा और साफ सबूत है कि धरातल पर उतरते ही उन्होंने ये साफ कर दिया और उन्हें ये समझ आ गया कि बिना बाबा साहब के सब अधूरा है। वर्चुअल दुनिया की स्क्रीन से बाहर निकलकर जब पैर जमीन की इस तपती हुई धूप और धूल से टकराए, तब इस आंदोलन को भी ये एहसास हो गया कि सोशल मीडिया के लाइक, शेयर और व्यूज से कभी क्रांतियां नहीं की जाती, और ना ही दमनकारी नीतियों को बदला जा सकता है, और ना ही उन दमनकारी नीतियों के खिलाफ बोला जा सकता है। असली लड़ाई तो जमीन पर सामाजिक न्याय के ठोस सिद्धांतों पर वैचारिक रीढ़ के बिना लड़ी ही नहीं जा सकती। हाथों में थामी बाबा साहब की वह तस्वीर इस बात का खुला ऐलान है कि युवाओं का ये आक्रोश अब किसी भटकाव या अराजकता का शिकार नहीं होगा, बल्कि इसे अब बाबा साहब के विचारों की अटूट शक्ति मिल चुकी है। हम इस वैचारिक बदलाव का पुरजोर स्वागत करते हैं। कॉकरोच जनता पार्टी के मंच पर बाबा साहब की मौजूदगी ये साबित करती है कि यदि युवाओं के इस आंदोलन को एक ऐतिहासिक और स्थायी परिवर्तन में बदलना है, तो उसका रास्ता केवल और केवल बाबा साहब के शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो के मूल सिद्धांत से होकर ही गुजरता है। देश के सभी कॉकरोचों से निवेदन है कि आज जंतर मंतर के इस ऐतिहासिक आंदोलन से हम सब मिलकर ये संकल्प लें, हम सोशल मीडिया की उस डिजिटल चमक को बाबा साहब के विचारों की वैचारिक आंच देंगे। हम नीट घोटाले के खिलाफ, भ्रष्ट एनटीए और पेपर लीक माफियाओं के खिलाफ और शिक्षा के इस बढ़ते बाजारीकरण के खिलाफ तब तक अपनी आवाज बुलंद रखेंगे जब तक देश के हर गरीब, शोषित और वंचित छात्र को उसका पूरा संवैधानिक हक और न्याय नहीं मिल जाता है। और ये व्यवस्था परिवर्तन की लड़ाई है, ये लंबी चलेगी, लेकिन हमारे पास बाबा साहब का अमर विचार है, हमारे हाथों में संविधान का सुरक्षा कवच है। हम झुकेंगे नहीं, हम रुकेंगे नहीं, हम जीतेंगे। इस संकल्प के साथ हमें संकल्प लेना होगा कि हम बाबा साहब के विचारों पर चलते रहेंगे।